بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم صدق الله العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا أو كما قال عليه الصلاة والسلام عزیز دوستوں پردہ نشین عزت دار ماں اور بہنوں بہت دیر سے حضرت مولانا عقیل صاحب دامت برکاتہم نے بہت سی قیمتی باتیں جو ایک عملی مسلمان کے لیے ضروری ہے دل نشین انداز میں آپ کے سامنے بتاتے رہے ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ باتیں کانوں کے راستے سے عمل کے لیے آپ کے دلوں کو دستک دے رہی ہے زندگی کے اندر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جلسوں کا اس سے بڑا پیغام اور کچھ نہیں ہو سکتا کہ ہم عملی مسلمان بن جائیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی زندگیوں میں عمل تھا خواجہ ابو طالب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے چچا تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے سب سے بڑے سپورٹر تھے اس کے باوجود زندگی کے اندر عمل نہیں تھا تو کچھ حاصل نہیں ہوا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے حوالے سے رہنا دو کافی موجودہ دور کے اندر اگر ہم غور کریں تو اس زمانے میں سیرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہی وہ واحد حل ہے جو مسلمانوں کو اپنے گھریلو حالات سے لے کر عالمی حالات تک نکلنے کا سبق فراہم کرتے ہیں میں زیادہ لمبی بات آپ کے سامنے نہیں کروں گا سیرت کے حوالے سے دو تین گوشوں پر روشنی ڈالوں گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک کامل اور مکمل انسان ہے تھے اور ہے اور انشاءاللہ رہیں گے اللہ تبارک و تعالی نے 125,000 پیغمبروں میں جو کمالات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں رکھے تھے وہ کمالات کسی اور کی زندگی میں نظر نہیں آتے سیدنا سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے بادشاہ بنایا تھا تاریخ کی کتابوں کے اندر ان کی بادشاہت کے اصول بھی مدون نہیں ہیں وقت کے ایک جلیل القدر پیغمبر ہونے کے ناطے سلیمان علیہ السلام کی عوامی زندگی کیا تھی اس کا دور دور تک ہمیں تصور نہیں ملتا سیدنا ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ تھے ان کی زندگی میں دو بیٹوں کا تذکرہ ہے بیٹیوں کا کہیں کوئی تذکرہ نہیں ہے سیدنا نوح علیہ السلام 1,000 سال سے زائد عمر ملی تھی لیکن ان کی زندگی کے اندر وہ سارے گوشوں کا احاطہ نہیں ہو پاتا جو احاطہ اللہ کے نبی کی 63 سالہ زندگی میں ہو جاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حوالے سے بنیادی طور پر جو باتیں نکل کر سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ ایک تو آپ کی گھریلو زندگی تھی اور دوسری آپ کی عوامی زندگی تھی
जहाँ तक घरेलू ज़िंदगी का ताल्लुक़ था तो आप अपने घर वालों के साथ, अपने बीवी बच्चों के साथ, अपने ससुराल वालों के साथ, अपने चचाओं, अपनी फूफियों, अपने दूध के रिश्ते के माँ बाप, दूध के रिश्ते के भाई बहन और अपने दामादों, अपने नवासों, अपनी नवासियों के साथ आपका जो बर्ताव था वो सीखने के लायक है। और उस किरदार को दोबारा हमें अपने घरों में ज़िंदा करने की ज़रूरत है। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के प्राइवेट लाइफ का एक सेक्शन था। इसी के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी की एक अवामी लाइफ भी थी, अवामी ज़िंदगी, जो आप सहाबा इकराम के दरमियान में आपने वो ज़िंदगी गुजार कर बताई। अवामी ज़िंदगी में एक तो आपने अपनों के दरमियान में ज़िंदगी गुजारी, अपनों के साथ में आपका अखलाक, आपका बर्ताव कैसा होना चाहिए उसकी रहबरी मौजूद है, और दूसरी अवामी ज़िंदगी आपने दुश्मनों के साथ भी गुजारी, अपने मुखालिफिन के साथ भी गुजारी। इस वक्त हिंदुस्तानी मुसलमान बल्कि पूरे आलम का मुसलमान, अभी आपके पास आते आते एक न्यूज़ पढ़ने में आई, फ्रांस का सदर कहता है कि अगले महीने में 7 मस्जिदों पर ताले लगा दिए जाएंगे। नई दुनिया के अंदर इस वक्त एक वबा चल पड़ी है इस्लामोफोबिया की, और वो ये कहता है कि इस्लामी जो टीचिंग है, इस्लाम की जो तालीमात है, उन तालीमात का अक्सर नौ जायज़ा लिया जाएगा और उनको सोसाइटी में कैसे बाकी रखा जाए, कैसे ख़त्म कर दिया जाए, उसके ऊपर हम कमीशन बिठाएंगे। पूरी दुनिया के अंदर लोग घबराए हुए हैं इस्लाम और मुसलमानों से। वैसे मुसलमान किसी ज़माने में भी सामने वालों के लिए बातिल के लिए मसला नहीं रहा, सिवाय सहाबा इकराम के ज़माने के, क्योंकि वो अमली मुसलमान थे, 100% मुसलमान थे। लेकिन इस्लाम हर ज़माने के अंदर बातिल के लिए एक मसला बना हुआ रहा, और हर ज़माने के अंदर बातिल ने इस्लाम को एक चैलेंज के तौर पर कबूल किया, और उन्होंने छेड़े तो छे पैसे ले रहा हूँ, ठीक है ठीक ठीक रहने दीजिए, बयानात करते करते माइकों से इश्क हो गया, इश्क में जब तक करीब नहीं आते उस वक्त तक मज़ा नहीं आता है ना, रहने दीजिए। इसको मैं क़याम कराना चाह रहा हूँ, इन रुकों में चले जा रहा, कभी सजदे में चले जा रहा, ठीक है रहने दीजिए। हाथ लग गया मौलाना का माशाल्लाह, बस बस काफ़ी टाइट हो गया, तो बस से हो उन्होंने टाइट तो हम टाइट। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ ये जो दीन है, ये हर ज़माने में काफिरों के लिए एक चैलेंज बनकर उभरा है, और ये कश्मकश इंशाअल्लाह क़यामत तक रहेगी, जब तक सगीदना महदी अलैहि रिजवान का ज़ुहूर नहीं हो जाता, जब तक सगीदना ईसा अलैहि सलातो सलाम का नुज़ूल नहीं होता, और जब तक दज्जाल अलैहि लाना उसका जब तक खुरूज नहीं होता, और जब तक हक और बातिल की जंग अपने अंजाम को नहीं पहुंचती, उस वक्त तक ये कश्मकश लगी हुई रहेगी। हम मुसलमानों के लिए थोड़ी बहुत ड्यूटी का काम है अपने ज़िंदा होने का सबूत देना और अपने मुसलमान होने का सबूत देना। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में उलमाए किराम फरमाते हैं कि जिस तरीके से सगीदना नूह अलैहि सलाम के ज़माने में कश्ती बनाने का हुक्म दिया गया था, और नूह अलैहि सलाम से कहा गया था कि आपके जो मानने वाले हैं और रूए ज़मीन की जितनी मखलूक है सबका एक एक जोड़ा ले लो और अपने मानने वालों को कश्ती में सवार कर लो, शायद 87 या 88 लोग थे जिन लोगों को सगीदना नूह अलैहि सलाम ने कश्ती में सवार कर लिया था, बकिया ज़मीन से तनूर उबल पड़ा, पानी ही पानी, आसमान से बारिश ही बारिश, ज़मीन के ऊपर जितने लोग कश्ती में थे वो तो बच गए, बकिया सारे के सारे लोग तबाह हो गए। इसीलिए सगीदना नूह अलैहिस्सलाम को आदम सानी भी कहा जाता है कि उनके ज़रिए से रूए ज़मीन के ऊपर दोबारा इंसानियत को उरूज मिला और इंसानियत की तख्लीक का एक नया सिलसिला चल पड़ा। तो सगीदना नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती जो है आज़ाब से बचाने के लिए
एक बहुत बड़ा जरिया बनी थी। उलमा फरमाते हैं कि आज के ज़माने में उलमाए किराम के लिए नूह अलैहि सलाम के कश्ती के मानिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें हैं और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत। मुसलमानों के लिए ये दावत है और ये खुला हुआ पैगाम है कि अपनी ज़िंदगी के हर शोबे को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में झांक ले। अभी एक हफ्ता 10 दिन पहले की बात है, एक मौलाना साहब से मुलाकात हुई, काफ़ी मगमूम थे, कबीदा खातिर थे। आजकल मस्जिदों का क्या हाल है आप जानते हैं, आजकल दीनदार तबके का क्या हाल है मुझसे ज़्यादा आप जानते हैं, क्योंकि मुझे तो इल्मी तजुर्बा है और आपको प्रैक्टिकल तजुर्बा है उसका। आजकल हुफाज को कितना सताया जा रहा है, उलमा को कितना परेशान किया जा रहा है, आप में से शायद बच्चा बच्चा वाकिफ़ होगा। किसी ने कल मस्खरेपन का एक मैसेज डाल दिया था कि आजकल मुसलमानों का हाल, ख़ास तौर पर मस्जिद कमेटियों का हाल ये है कि मस्जिदों को सताऊं, मस्जिदों को सजाऊं, इमामों को सताऊं। मस्जिदों को सजाना और इमामों को सताना ये मुस्लिम कम्युनिटी की एक पहचान बन चुकी है और ये हमारे और आपकी बर्बादी की बुनियादी अलामत है, लिख के रख लो। जब तक ये दीनदार तबके को सताना नहीं बंद करेंगे तब तक ऐसा ही होगा और आइंदा हालात इतने बुरे आएंगे कि गाजर मूलियों की तरह काटे जाओगे, कोई बचाने वाला नहीं आएगा। अल्लाह तबारक व तआला का खुला पैगाम है, अगर मेरी बातें कड़वी मालूम हो रही हो तो आज से 800 साल पहले ज़रा तारीख की किताबों में झांक के देख लेना। बगदाद के अंदर वो जो तातारियों का फितना उठा था ना, एक हफ्ते के अंदर पूरे बगदाद शहर के 15 लाख मुसलमानों का गलाकमा कर दिया गया था, सफ़े हस्ती से मिटा दिया गया था और 3 महीने के अंदर 1.5 करोड़ से ज़्यादा मुसलमानों का कत्ल आम हुआ था। उस वक़्त भी मुसलमानों में ऐसी ही बेचैनी और ऐसी ही बदआमली आम हो चुकी थी जो आज के मुसलमानों में नज़र आ रही है, बल्कि इससे भी बढ़ के उस ज़माने का मुसलमान, वो बहुत कम बीमारियां थी उनके अंदर, आज के ज़माने का मुसलमान तो उससे ज़्यादा आगे बढ़ा हुआ है। इसीलिए जब तक ये मुसलमान अपना मुहासबा नहीं करेगा, जब तक ये मुसलमान अपनी नाकामी को सीरत के हवाले से अस्सर नौ सुधारने की कोशिश नहीं करेगा और जब तक सीरत के हवाले से अस्सर नौ मुताला कर अपनी ज़िंदगियों का जायज़ा नहीं लेगा, मेरे भाइयों, उस वक़्त तक कोई बिगड़े बनने वाली नहीं है, कोई मसला हल होने वाला नहीं है। अगर मुसलमान ये समझते हैं कि अगर हमारे बच्चे तालीम याफ्ता हो जाएं तो हमारी बिगड़ी बन जाएगी, तो सुनो कि मुसलमानों के अंदर एक दौर ऐसा भी गुजरा है जिसके अंदर 100% तालीम का रिवाज था, चालो चलन था, लेकिन मुसलमानों की बिगड़ी नहीं बनी। अगर मुसलमान ये समझते हैं कि सियासत में आकर हम अपने मसाइल को हल करवा सकते हैं, तो आज 57 ममालिक के अंदर मुसलमानों की हुकूमतें हैं। सऊदी अरबिया के अंदर क्या है, वहाँ की अदालतों में कुरान और हदीस रखी हुई है, वहाँ के झंडे के ऊपर कलिमे तय्यिबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह लिखा हुआ है, लेकिन इसके बावजूद क्या आलम है, मक्का और मदीना के अतराफ में नाइट क्लब खुल रहे हैं और वहाँ नाचने गाने के अड्डे कायम हो रहे हैं। इसीलिए ये जहनों से निकाल दीजिए कि सियासत में आने से हमारा पावर बढ़ेगा तो हमारे हालात दुरुस्त हो जाएंगे। हरगिज़ दुरुस्त नहीं होंगे आपके हालात। माली एतबार से इस्तेहकाम भी मुसलमानों के हालात के दुरुस्तगी का सबब नहीं है। अगर कोई मुसलमान ये समझते हैं कि हम मालदार बन जाएं तो हमारे हालात दुरुस्त हो जाएंगे, आप दखन के इलाके के रहने वाले हैं, हैदराबादी इलाके के रहने वाले, ज़्यादा दूर नहीं, आज से 60-70 साल पहले चले जाएँ, आपके हैदराबाद के अंदर जो हुकूमत कायम थी, पूरी दुनिया का सबसे बड़ा मालदार इंसान था वो। पूरी इंसानी तारीख के अंदर अगर मालदार इंसानों का शुमार कर लिया जाए या मालदार हुक्मरानों का शुमार कर लिया जाए तो आपके निज़ाम का नंबर 2रा या 3रा नंबर आएगा, 4था नंबर भी नहीं आएगा उसका। ऐसी शाहाना ठाट बाट से अल्लाह तबारक व तआला ने नवाजा था। निज़ाम के टेबल के ऊपर जो पेपर वेट हुआ करता था, एक हीरा रखते थे ताकि उनके पेपर हवा के जरिए से हवा से यानी पेपरों को उड़ने से बचाए। पेपर वेट के लिए जो चीज़ यूज़ की जाती थी वो अपने ज़माने का 3 करोड़ रुपए का हीरा था, पेपर वेट के लिए रखा जाता था। एक दफ़ा यही निज़ाम अपने जवानी के माहौल में लंदन गए थे कुछ तफरी करने के लिए, तो वहाँ का जो अभी जो मलिक है बरतानिया है, बरतानिया की जो क्वीन एलिजाबेथ है, उसका बाप जब शहजादा था, बादशाह नहीं बना था, तो उसका बाप लंदन में तफरी कर रहा था, रोल्स रॉयल्स गाड़ी में जा रहा था, तो निज़ाम चूंकि शहजादे थे, क्राउन प्रिंस थे,
इनके वालिद यहाँ के नवाब थे, निज़ाम थे, महबूब अली पाशा। तो इन्होंने उस शहज़ादे से गुजारिश की कि मुझे भी लिफ्ट दे दो। तो उसने इस एशियाई नौजवान को ऊपर से नीचे तक देखा और क्रिटिसाइज़ करते हुए कहा कि तुम्हारी औकात है इस गाड़ी में बैठने की। तो अब खान साहब का पारा गर्म हुआ, खान साहब इंडिया तशरीफ़ लाए। आकर खान साहब ने कंपनी को 50 रूल्स रॉयस गाड़ियों का ऑर्डर दिया। और जब 50 रूल्स रॉयस गाड़ियाँ हैदराबाद आ गई तो उन गाड़ियों का इफ्तिताह करने के लिए खान साहब ने उसी शहजादे को दावत दी, कहा कि आपने एक रूल्स रॉयस में बैठने की इजाज़त नहीं दी थी, हम 50 लेकर आए हैं, थोड़ा आ जाओ। और जब वो आया तो खान साहब ने ऐसी बेइज्जती की उसकी, सारे गाड़ियों के टायरों के पास झाड़ुओं को बना गया और बताया गया कि जिस गाड़ियों को तुम इज्जत की अलामत समझते हो उन गाड़ियों को मैं हैदराबाद का कचरा साफ करने का सबब समझता हूँ। कचरा साफ कर कर उन गाड़ियों में डालकर उसको बताया गया कि ये है औकात तुम्हारी एक दो रूज राइल्स की, हम 50 रूज राइल्स खरीद कर हैदराबाद का कचरा उठाने का काम लेते हैं। तो दौलत अल्लाह तबारक व तआला ने बेपनाह दी थी, लेकिन इनकलाब कहाँ आया था, जिंदगियों के अंदर इंकलाब कहाँ आया था? जिस उरूज पर पहुंचाने के लिए नबी दुनिया के अंदर तशरीफ लाए थे वो उरूज तो नहीं मिला था इनकी जिंदगी के अंदर। तो ना बादशाहतों में मिलने वाला, ना दौलतों में मिलने वाला, ना तालीम में मिलने वाला। अगर उम्मत को इंकलाब अगर हासिल हो सकता है, अल्लाह के नबी ने जो कम वक्त में इंकलाब बर्पा किया, आपके कम वक्त में इतने बड़े इंकलाब के बर्पा होने की बुनियादी वजह ये थी कि आपने सहाबाए किराम को आमाल पर खड़ा किया था। उलमाए किराम से आप सुनेंगे तो वह हदीस आपको बार बार याद आएगी, या फातिमा बिन्त रसूलिल्लाह, ऐ फातिमा मुहम्मद रसूलुल्लाह की बेटी, इअमली फइन्नकी ला तुग्नी अनकी मिनल्लाहि शैआ, अमल करो कल कयामत में मुहम्मद की बेटी होना, नबी की बेटी होना तुम्हें कुछ काम नहीं आएगा। कौन कह रहे हैं? नबी कह रहे हैं। नबी अपनी फूफी से कह रहे हैं, या सफिया अम्मत रसूलिल्लाह, ऐ सफिया अल्लाह के नबी की चहीती फूफी, इअमली फइन्नकी ला तुग्नी अनकी मिनल्लाहि शैआ, अमल करो कल कयामत में तुमको नबी का फूफी, नबी के फूफी होने वाला जो रिश्ता है ये काम नहीं आएगा। अपने चचा से कह रहे हैं, या अब्बास अम्मु रसूलिल्लाह, ऐ अब्बास मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा, इअमल फइन्नकी ला तुग्नी अनका मिनल्लाहि शैआ, अमल करो कल कयामत में ये रिश्ता तुम्हें कुछ काम ना आएगा। जब बीवी फातिमा को नबी की बेटी होना काम नहीं आ सकता, जब हजरत सफिया को नबी की फूफी होना काम नहीं आ सकता, जब सैयदना अब्बास को नबी का चचा होना काम नहीं आ सकता, तो मुझे और आपको नबी से 1500 साल के बाद पैदा होकर महज एक उम्मती का उम्मती की निस्बत रख लेना कहाँ काम आ सकता है? इसीलिए मेरे भाइयों, दो टोक फैसला है, यहाँ से फैसला कर कर उठना है कि अगर ज़िंदगियों में तब्दीलियाँ लाएंगे अल्लाह तबारक व तआला अपना वादा पूरा करेगा। अल्लाह तबारक व तआला का वादा क्या है? वलक़द कतबना फ़ी ज़बूरी मिन बादी ज़िक्र अन्नल अर्ज़ यरिसुहा इबादी अस्सालिहून, कि हमने ज़बूर के अंदर लिख दिया कि हम रुए ज़मीन का वारिस सिर्फ नेक लोगों को बनाएंगे। وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات, अल्लाह तबारक व ताला का वादा उन ईमान वालों से है जो लोग ईमान के बाद नेक आमाल करते हैं। ليستخلفنهم في الأرض, अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें रुई ज़मीन का खलीफा बनाएगा जैसा तुमसे पहले लोगों को अल्लाह तबारक व ताला ने रुई ज़मीन की नियाबत और खिलाफत अता फरमाई थी। जब तक अमल नहीं होगा उस वक्त तक ये ख्वाब देखना बंद कर दे। और अगर अमल करना चाहते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुआशरत अपने अंदर पैदा करें। हम में से हर शौहर देखे कि मेरा रवैया अपने बीवियों के साथ कैसा है। अल्लाह के नबी ने मदीना के अंदर बैक वक्त 10 बीवियों को साथ में रखकर और दुनिया भला की मुसीबतें और दुनिया भला के तकाजों को बाजू में रखकर आपने एक कामयाब शौहर होने का रूह लगा कर कर बताया। आज हमारे घरों की हालत ले लें, घरों में बेचैनियाँ हैं, रिश्ते नातों के अंदर बेबरकतियाँ, कोई किसी को झेलने के लिए तैयार नहीं। मियाँ बीवी की मोहब्बतें जो किसी ज़माने में मिसाली मोहब्बतें होती थी, आज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इस ज़माने के अंदर ये मोहब्बतें भी आर्टिफिशियल हो चुकी हैं, ये मोहब्बतें भी कमर्शियल हो चुकी हैं। मियाँ बीवी की मोहब्बतों के दरमियान में वो खुलूस हमें नज़र नहीं आता जो खुलूस अभी पिछले कल तक हमने अपने बाप दादा की जिंदगियों के अंदर देखा था। तेलंगाना के अंदर यहाँ बीड़ियों का कारोबार चलता है, घर में औरतें बीड़ियाँ बनाती हैं,
एक इलाके के अंदर मेरे उस्ताद मोहतरम मौलाना हमीदुद्दीन हुसामी आकिल साहब रहमतुल्लाह अलैह के साथ जाना हुआ। इलाके का नाम नहीं लूंगा, लोग पता कर लेंगे। बीड़ियों के बहुत बड़े कारोबारी थे, एक मशहूर ब्रांड था उनकी बीड़ी का। जब वहां पर पहुंचे तो हालत ऐसी हो गई, मौलाना ने पूछा कि क्या हो गया सेठ साहब, दुबले हो गए। कहने लगे कि मौलाना बुड्ढी का इंतकाल हो गया। फिर उसके बाद कहने लगे कि इतने बेटे हैं, बेटों को ऐसा ऐसा कारोबार लगा कर दिया हूं, करोड़ों रुपए कारोबार इनका जमा कर दिया हूं, बच्चे भी कारोबार वाले बन गए, उनकी औलाद भी कारोबार वाली बन गई। लेकिन मौलाना जब से बुड्ढी का इंतकाल हुआ है उस वक्त से रोजाना एक एक एमजी की गोली खाता हूं, फिर भी रातों में नींद नहीं आती। जो खुलूस मियां बीवी की मोहब्बतों के दरमियान में था, आज चरागे रुखे जेबा लेकर ढूंढने से भी वो खुलूस नजर नहीं आता। अजनबीयत हो गई, क्यों? क्योंकि मेयार बदल गया। अल्लाह के नबी ने फरमाया था कि तकवे की बुनियाद पर निकाह करो। आपने फरमाया अद्दुनिया कुल्लुहा मता, दुनिया सारा का सारा एक सामान है। वखैरु मताई दुनिया अलमरअतु सालिहा, रुई जमीन का सबसे कीमती सामान नेक औरत है। नेकियों को देखकर रिश्ते नाते किए जाते थे। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह ताला अगर किसी इंसान को एक बेटी या दो बेटी दे दे और वो उच्ची उसकी अच्छी सी तरबियत कर दे, परवरिश कर दे, और किसी दीनदार तकवे वाले नौजवान से उसकी शादी कर दे। अल्लाह के नबी ने मेयार तकवे को बनाया था। तकवे वाले नौजवान से शादी कर दे, कल जन्नत में वो और मैं ऐसे बराबर होंगे जैसा ये दो उंगलियां आजू बाजू में हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि जन्नत में उसका मर्तबा ये होगा। लेकिन आज क्या हो गया हमारा माहौल, दौलत को देखकर दामाद को तलाश करेंगे, खूबसूरती को देखकर बहुओं को तलाश करेंगे। जाहिर बात है कि जहां दौलत आएगी, जहां खूबसूरतियां आएगी, जहां दुनियावी मफाद आएगा। अल्लाह के नबी ने एक जगह लानत फरमाई, आपने फरमाया जो लोग दौलत को बुनियाद बनाकर शादी करते हैं अल्लाह ताला उनकी फकीरी में इजाफा फरमाते हैं, जो लोग हसब और नसब को देख कर शादी करते हैं अल्लाह ताला उनकी बेइज्जती के अंदर इजाफा फरमाते हैं। नीयतें बिगड़ गई, नतायज बुरे आने शुरू हो गए। अगर नीयतें दुरुस्त होती तो नतायज बुरे ना आते। मियां बीवी के दरमियान में ये तनाव है, इज़्दवाजी जिंदगियों की मसर्रतें खत्म हो चुकी है। आज एक ख्वाब नजर आता है अक्सर नौजवान, 100 शादियां हो रही है, 80 नौजवान लड़के लड़कियों को यही एतराज है, यही शिकायत है, यही मसाइल है कि हमारे शौहर हमारे हुकूक अदा नहीं करते, और बीवियां शौहर ये कहते हैं कि हमारी बीवी हमारी फरमाबरदारी नहीं करती। मोबाइल आ गया, लाठौरापन आ गया जिंदगियों के अंदर। शादी कर कर देने के मौके पर एक जमाना था जब माँ बाप कहते थे कि बेटी उस घर के अंदर तुम्हारी डोली जा रही है, डोला भी वहीं से आना चाहिए। और आज माँ बाप कहते हैं ये मोबाइल लेकर जाओ, कुछ भी हो जाए फोन लगाकर बुला लेना, जो होगा देख लेंगे। क्या देखेंगे आप, क्या देखेंगे आप? अपनी बच्ची का घर उजड़ता हुआ देखेंगे आप? अपनी बच्ची का खानदानी निज़ाम बर्बाद होता हुआ देखेंगे आप? अपनी बच्ची के मांगों के अंदर सुहाग बिगड़ने को देखेंगे आप? यही चल रहा आजकल। जो उलमा महकमे शरिया चलाते हैं, जो उलमा दारुल कज़ा चलाते हैं, जो उलमा शरी पंचायतें चलाते हैं, जो उलमा इस्लामिक काउंसलिंग सेंटरें चला रहे हैं, उन उलमा से आप पूछें कि इस वक्त उम्मत के अंदर मुआशरती खराबियाँ किस दर्जे बढ़ चुकी, आयली निज़ाम पूरा डिस्ट्रॉय हो चुका, घरेलू जिंदगियां तबाह हो चुकी, चैन सुकून नहीं है जिंदगियों के अंदर। अगर किसी मियां बीवी के दरमियान में मोहब्बतें भी है, इनकी मोहब्बतों के नतीजे में औलाद भी अगर हो जाती है, आज माँ बाप औलाद के लिए मोहब्बतों के लिए तड़प रहे हैं, आज बेटा बाप की तरफ पलट कर देखने के लिए तैयार नहीं, बाप बेटे के लिए उसके हुकूक अदा करने के लिए तैयार नहीं। कभी झांका आपने अपनी जिंदगियों के अंदर? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शौहर की हैसियत से कितने बड़े ज़र्फ का आपने मुजाहरा किया, एक नहीं दो नहीं 10 बीवियों को आपने संभाला। और ये बीवियां कोई गरीब खानदान से नहीं थी, अल्लाह के नबी की बीवियां तो गरीब भी थी और अमीर भी थी। अमीरों में आपकी दो बीवियां तो शहजादियां थी। कबीले बनू नज़ीर का सरदार था हुयै बिन अख्तब, उसकी बेटी थी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बीवी हजरत सफिया रजी अल्लाह अन्हा। अबू सुफियान कुरैश के बड़े कबायली सरदारों में से चोटी के दर्जे के सरदार अबू सुफियान, हजरत उम्मे हबीबा रजी अल्लाह ताला अन्हा अबू सुफियान की बेटी थी। हजरत मैमूना बड़े खानदान की लड़की थी।
हजरत आयशा सबसे कम उम्र और हजरत सौदा सबसे बड़ी उम्र की बीवी, हर उम्र की औरतें आपके निकाह के अंदर, हर मिजाज की औरतें आपके निकाह के अंदर, हर हैसियत की औरतें आपके निकाह के अंदर। औरतों का मिजाज ये है कि औरत सौकन को बर्दाश्त नहीं कर सकती। आप अपनी बीवी को सोने की खीर पिला दें, वो आपकी बेमानी कर सकती है, लेकिन अगर आप उससे ये कह दें कि मैं दूसरी शादी करूंगा, कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती वो। चाहे आप उसको कितना ही तयक्कुन क्यों ना दिलाएं, आप उसे ये कह दें कि मैडम करोड़ों की प्रॉपर्टी तुम्हारे नाम पे करूंगा, बस इजाजत दे दो कि मैं दूसरी शादी कर लूं। क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने औरत के फितरत में सौकनों को बर्दाश्त करने का मादा बहुत कम रखा है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान क्या निराली थी, आपने ऐसी तरबियत फरमाई अपनी बीवियों की कि उन बीवियों के दरमियान में आपस में तहासुद बिल्कुल ख़त्म हो चुका था। एक दफ़ा हजरत उम्मे सलमा ने अल्लाह के नबी के सामने कहा, जब हजरत सफ़िया का तस्करा आया, हजरत सफ़िया यहूदियों के बड़े ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती थी, अल्लाह के नबी के सामने जब हजरत उम्मे सलमा ने तस्करा किया तो उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, वो यहूदन औरत, वो यहूदी औरत। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये जुमला इतना नागवार लगा, अल्लाह के नबी ने उसके बाद हजरत उम्मे सलमा के घर में कदम रखना बंद कर दिया। यहाँ तक कि एक लंबे अरसे के बाद हजरत उम्मे सलमा को एहसास हुआ कि मेरे उस जुमले से मेरे आका नाराज़ हो गए हैं। उसके बाद हजरत उम्मे सलमा ने आकर तौबा तिल्ला किया, अपनी गलती का एतराफ़ किया और आइंदा से न करने के सिलसिले में उन्होंने इजहार किया। तब जाकर अल्लाह के नबी ने अपनी नाराज़गी के मूड को ख़त्म किया। अल्लाह के नबी हमेशा हजरत खदीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा के एहसानात का तस्करा फरमाते। एक दफ़ा आपने तस्करा फरमाया, हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा कहने लगी, या रसूल अल्लाह, आप हमेशा उस बूढ़ी का तस्करा फरमाते हैं। क्योंकि हजरत खदीजा अल्लाह के नबी से उम्र में 15 साल बड़ी थी। जिस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 51-52 साल की थी या उससे भी ज़्यादा, उस वक्त हजरत खदीजा का इंतकाल हुआ, तो जो उम्र शरीफ में आपसे 15 साल बड़ी है तो उनकी उम्र क्या होगी, 65 साल से ज़ायद उनकी उम्र थी होगी। और हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा जिस वक्त अल्लाह के नबी दुनिया से पर्दा फरमा रहे थे, हजरत आयशा की उम्र बड़ी मुश्किल से 18-19 साल थी। तो हजरत आयशा ने अल्लाह के नबी के सामने कहा, या रसूलल्लाह, आप हमेशा उस बूढ़ी औरत का तस्करा करते हैं, हम जवान हैं ना आपके दिल को तसल्ली देने के लिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों में आंसू आ गए। आपने कहा कि आयशा ऐसा नहीं कहते, आयशा खदीजा के बारे में ऐसा मत कहो, आयशा खदीजा ने मेरा उस वक़्त साथ दिया था जिस वक़्त सारी दुनिया मेरा साथ छोड़ चुकी थी। अंदाज़ा करें कि जब बीबी आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने यह जुमला सुना होगा, फिर उनकी दिल के अंदर अपनी सौकन के बारे में कितना एहतराम बढ़ा होगा। ये कमाल दर्जे की इंसानियत थी और ये अखलाक और किरदार की आला मिसाल और आला नमूना था कि अल्लाह के नबी ने औरतों की जिंदगियों में जो फितरी तौर पर सौकनों को बर्दाश्त न करने का मादा था, अल्लाह के नबी ने बिल्कुल उसकी कल्ब माहियत कर दी थी, आपने उसको तब्दील फरमा दिया था। आज के ज़माने के नौजवानों के लिए मौका है कि देखो तुम्हारा नबी 10-10 बीवियों को एक साथ रखकर उनके दिलों को जीत रहा है, क्या तुम एक औरत का दिल नहीं जीत सकते? आज अगर हमारे मर्द हमारी औरतों को प्यार नहीं देंगे, मोहब्बत नहीं देंगे, कहाँ मिलेगा इन औरतों को प्यार? मौलाना हमीदुद्दीन हुसामी अकल रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे रमज़ान के मुतालिक कि हमारे नौजवान हमारे मर्द घरों के बाहर जाते हैं, इफ्तार पार्टियां करते हैं, मौज मस्तियां उड़ाते हैं, दही खाते हैं, दही बड़े खाते हैं, दही बड़े खाते हैं, हरीस खा रहे हैं, हलीम खा रहे हैं। मौलाना बड़े मस्खरे अंदाज में, बड़े ज़रीफ़ाना अंदाज में कहते थे कि ऐ नौजवानों, अगर तुम अपने बीवियों को पार्सल ले जाकर नहीं दोगे तो क्या बाजू वाला लाकर तुम्हारी बीवियों को देगा? क्यों हम अपनी बीवियों के हुकूक अदा करने से आ रही है? अगर हमारी औरतें ज़र्रा कुछ ऊंची आवाज में बात करती है, बेल्ट निकल जाता है हमारा, मर्दानगी आती है हमारे जिस्म के ऊपर सवार हो जाती है, वो कमजोर जिस्म की औरत को मारते हैं, बहादुरी समझते हैं इसे। आज देख ले आप पुलिस स्टेशनों के अंदर, ये पुलिस वाले बेचारे परेशान हैं, वो कह रहे हैं कि जाओ तुम्हारे बड़ों में जाकर काउंसलिंग करो, बैठो,
और मुसलमानों के बड़े काउंसलिंग करने वाले, अल्लाह माफ करे, ढक्कन खोल कर बैठने वाले शराबी कबाबी लुच्चे लफंगे, अगर इस्लामिक गवर्नमेंट होती चौरस्ते के ऊपर इनकी गर्दन मार दी जाती। ऐसे लंगे लोग आज पंचायत करेंगे मुसलमानों की, रमजान में शराब पीने वाले जो कहीं से मुसलमान नहीं। नाम सलमान रख लेने से कोई मुसलमान थोड़ी होता है, शाहरुख नाम रखने से कोई मुसलमान थोड़ी होता है। अरे मुसलमान होने के लिए अमली किरदार होना पड़ता है। ये लोग पंचायत हल करेंगे, हजारों लाखों रुपए लेकर मजाक बन रहा है। आज बड़ी जवानी उबल रही, हमारी बच्चियां जा रही फुलां के साथ फुलां के साथ। कितने नौजवान हैं, अगर ये बच्ची खड़े होकर बोल दे कि अरे तुम तो ऐसे अवघड़ नौजवान हो, बगैर जहेज के तो तुम शादी करने के लिए तैयार नहीं, और मेरा बाप जहेज नहीं दे सकता इसलिए मैंने अपनी मर्जी से इसको चुना है, इसको चुना। आज है कोई नौजवान सामने आकर कह दे कि मैं तुझसे कुछ नहीं लूंगा, मैं तुझे इज्जत से अपनी बीवी बनाकर लेकर जाऊंगा। बड़ी जवानी अंदर से अंगड़ाइयां लेती है कि देखो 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 कौन जा रही है, कहां जा रही है, सारी दुनिया की फिक्र और अपने आलम से बेखबर। अरे ये सब ढगोसले है, रखो इसको अपने जेबों में, ये सब बट्टेबाजियां हैं, ये सब रियाकारियां दिखावे हैं। ये तुम दुनिया वालों को तो दिखा सकते हो, अल्लाह ताला को धोखे में नहीं डाल सकते। सय्यदना यूसुफ और जुलेखा का वाकया तो सुना होगा ना, वलकद हम्मत बिही व हम्म बिहा लौला अर रा बुरहान रब्बी وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك। जुलेखा ने यूसुफ अलैहि सलाम को बंद कमरे में ले जाकर सारे दरवाजे बंद कर दिए और यूसुफ अलैहि सलाम से कहा हेत लक, आ जाओ, बुराई करेंगे जिना करेंगे, आ जाओ, सारे दरवाजे बंद हैं, कोई देखने वाला नहीं है। यूसुफ अलैहि सलाम ने कहा कि जुलेखा पूरा पर्दा हो गया। जुलेखा ने अपने कमरे में पूरी नजर डाली, जुलेखा के खुदा वहां सेल्फ के अंदर बैठे हुए थे जो हाथों से बनाए जाते हैं। जुलेखा कपड़ा ले गई, जाकर अपने खुदाओं के चेहरे के ऊपर डाल दिया। यूसुफ अलैहि सलाम ने पूछा कि जुलेखा क्या कर रही हो, कहने लगी कि यूसुफ अपने खुदा की निगाहों पर पर्दा डाल रही हूँ। जुलेखा यूसुफ अलैहि सलाम ने कहा कि जुलेखा कोई ऐसा भी पर्दा ला लो जो मैं भी मेरे खुदा के चेहरे पर डाल लूँ। ये तुम्हारे माबूद और तुम्हारे खुदा तो देखने से आजिज है, तुम कपड़ा डाल लोगी तो नहीं देखोगी, नहीं देखेंगे, लेकिन मेरा खुदा तो हर चीज़ देखता है। يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ, मेरा खुदा निगाहों की कनखियों को, उसकी खयानतों को जानता है और दिलों के भेदे दिलों के राजों को जानता है। आज बड़ी जवानी आती है ना हमारे अंदर, अगर कोई बच्ची चले जाती है किसी गैर के साथ में तो आज हम बड़े बेदार होते हैं, ये नहीं देखते कि वो कौन सी फैमिली से। अरे मुसलमान घरानों का आलम ये है कि 100 में से, मैं चैलेंज के साथ कह सकता हूं, 95% घराने सूद की लानत के अंदर लतपत है। और जिन घरानों के अंदर सूद की लानत होगी उस मुआशरे को जिना की लानत से कोई ताकत बचा नहीं सकती। मेरे नबी ने जिना के दो असबाब बयान फरमाए, एक सबब जिना का म्यूजिक है, म्यूजिक, और दूसरा सबब जिना का सूद है, सूद। सूद का पैसा जिन रगों के अंदर खून बनकर दौड़ता है वो रगों के अंदर ख्वाहिशात का मैलान होता है। और जो लोग म्यूजिक सुनते हैं, म्यूजिक गाना सुनते हैं, वो लोग वक्त के जानी होते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया इन्नल गिना रुकियतुज जिना, ये जो म्यूजिक है ना ये जीना की सीढ़ी है। हैदराबाद के मशहूर आलिम दीन थे, अभी हाल हाल में इंतकाल हुआ, हजरत मौलाना मुफ्ती अब्दुल मुगनी साहब रहमतुल्लाहि अलैह। अल्लाह ताला हजरत मुफ्ती साहब की कब्र को करोड़ों रहमतों से मालामाल फरमाए, अल्लाह ताला अनवारात की बारिश फरमाए। 2001 में हैदराबाद में एक जगह तकरीर फरमाते हुए हजरत कहने लगे, मेरी बहनें दिल को थाम कर सुने, नौजवान सुने, बड़े सुने, बूढ़े सुने, भले ही ये बातें मजमे के अंदर कही जाने की नहीं है लेकिन मजबूरन कहना पड़ रहा है कि आज मुस्लिम मुआशरा कहाँ तक गिर चुका है और कहाँ तक जा चुका है। और ये जो मुसीबतें आ रही है ये बेवजह की मुसीबतें नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला का कुरान चुप चुप के आंख मचोली का खेल नहीं खेल रहा, जो जगह जगह पर आपसे कह रहा है बिमा कसबत अईदिन नास
लियुदीकहुम बाज़ल्लज़ी अमिलू, के तुम्हें तुम्हारी बदअमालियों का मजा चखाया जाएगा। रुई जमीन के ऊपर जो फसाद बरपा है ये तुम्हारी अपनी बदअमालियों के नतीजे में है। एक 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 ट्राल बताने के लिए आपके सामने कहना पड़ रहा है, आज से ठीक 20 साल पहले हैदराबाद के मुआशरे की मंजर कशी करते हुए मुफ्ती साहब ने फरमाया था कि एक नौजवान मुफ्ती साहब के पास आया, रोते हुए अपनी दास्तान बयान करने लगा। कहने लगा कि मौलाना साहब, मेरे घर के अंदर माँ बाप कहीं पर गए हुए थे, घर में मैं और मेरी नौजवान बहन थी, टीवी लगाकर हम देख रहे थे। उस जमाने में ये टीवी, ये नेट इतना आम तो नहीं हुआ था, उस जमाने में टीवी और वीसीआर का चलन हुआ करता था। चुनाचे टीवी लगाकर हम देख रहे थे, कोई ऐसी सीनरी सामने आ गई, कोई ऐसे शॉट सामने आ गए जिससे मैं और मेरी बहन जज्बात पर काबू नहीं रख सके और हम दोनों एक दूसरे के साथ जिना में मुलव्वस हो गए। भाई बहन जिना के अंदर मुलव्वस हो गए। यही नहीं बल्कि आगे सुनो, जब दोनों बदकारी के अंदर मुलव्वस थे, वो नौजवान रोते हुए मुफ्ती साहब के सामने अपना दुखड़ा बयान कर रहा, कहने लगा कि मेरी बहन ने कहा कि भैया इस मसले में आप डैडी से भी कमजोर हो। तो नौजवान कहने लगा कि मम्मी का भी मेरे बारे में यही ख्याल है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। शायद आप लोगों को समझ में आया या नहीं आया, ये वो घराना था जिसके अंदर भाई बहन के साथ, बाप बेटी के साथ और बेटा माँ के साथ मुंह काला कर रहा था। और ये मुसलमान घराने थे, ये वो घराने थे जब पैदा हुए थे बच्चे तो इनकी कानों के अंदर अजानें और अकामतें गूंजी गई थी, इस्लाम की गोदों में परवरिश पाए थे। लेकिन ये इनकी जिंदगियां, आज तुम्हारे बच्चे, मासूम बच्चे, मकतबों में बच्चों को तुम नहीं डालते। छोटा बच्चा रोता है, मोबाइल के ऊपर गाना लगाकर दे देते हैं। अरे लानत है तुम्हारी ऐसी इंसानियत के ऊपर। तुमसे अच्छे तो वो कुत्ते और सुअर है जो अपने औलाद को पैदा कर हम ही जैसा आजाद छोड़ देते हैं। ये कोई बहादुरी है? ये कोई मुस्लिम मुआशरा है? बचपन से आपने कभी मेहनत की अपने बच्चों के दिलो दिमाग के अंदर नबी की आजमत, नबी की मोहब्बत, खानदान अहले बैत की आजमत को बिठाया जाए? कहने को मुसलमान, लेकिन करोड़ों करोड़ों गुना दूर इस्लामी तालीमात से। और ये कहते हैं त्रिपुरा में ये हो रहा, त्रिपुरा में ये हो रहा, त्रिपुरा में ये हो रहा, फलां जगह ये हो रहा, फलां जगह ये हो रहा। क्या अल्लाह ताला को तुमसे दुश्मनी है जो अल्लाह ताला ने दुश्मनों को तुम पर मुसलत किया? अल्लाह तबारक व ताला तुम्हें सुधारना चाहते हैं। जब तक तुम रिवर्स गियर नहीं डालोगे, पलटोगे नहीं, उल्टे कदम वापस नहीं आओगे, उस वक्त तक यही होता रहेगा तुम्हारे साथ में। इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। जब तक तुम अपने आप को बदलना नहीं चाहते, अल्लाह का कानून भी तुम्हें बदलने नहीं देगा, तुम्हें फैसला करना पड़ेगा। मेरी तौफीक भी किसी के कर्म का सदका है, ये कदम उठते नहीं उठाए जाते हैं। अब मुसलमानों को अमल के मैदान में हिम्मत कर कदम उठाना पड़ेगा। जुल्म कितना आम हो चुका घरों के अंदर। अरे देखो महंगाई कितना तेजी से बढ़ रही, 6-7 साल का अरसा नहीं हुआ, पेट्रोल पर, डीजल पर 50 से 55-60 रुपए की कीमतें बढ़ गई। एक जमाना था 10-20 पैसे बढ़ते थे, लोग रोड़ों पर आते थे, चक्का जाम करते थे, लोगों को जानवर बनाया गया, उनकी इंसानियत को खत्म कर दिया गया। आज 60-60 रुपए बढ़ गए हैं, कोई एहसास नहीं। 450-450 का गैस 1000 रुपए का हो गया, और आज अखबार में आया कि अगले हफ्ते में और 100 रुपए बढ़ने वाले। हर तरफ महंगाई का बाजार गर्म। जो लोग गरीब है, गरीब पेशा है, वो आपके घर में किराए से रहते हैं, आप जाकर उनका दरवाजा खटखटा कर कहते हो देखो साहब महंगाई बढ़ गई, इस महीने से किराया भी बढ़ने वाला है। अरे वो गरीब का दुख कौन सुनेगा, उस गरीब का दुखड़ा कौन सुनेगा, उसके आंसू कौन पूछेगा? घर वाले मालदार को तो एहसास है महंगाई बढ़ गई, किराया बढ़ाऊंगा तो रिकवरी होगी। अरे वो गरीब कहां से रिकवरी करेगा? है इंसानियत आपके पास? अल्लाह के नबी के बारे में बीबी खदीजा ने क्या फरमाया था, वतहमिलुल कल्ला, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोगों के बोझों को हल्का करने वाले। जो लोग लोगों के बोझों को हल्का करते हैं, अल्लाह कभी उन्हें बर्बाद होने नहीं देता। आज नबी के ये उम्मती अपने मातहतों के ऊपर बोझों का बोझ डाल रहे हैं और ये उम्मीद लगाते हैं कि अल्लाह ताला इनके ऊपर से मुसीबतों का बोझ हल्का करे। कभी हल्का होने वाला नहीं है ये बोझ। औलाद के साथ में माँ बाप का क्या रवैया,
घर में चार बच्चे हैं, माँ बाप सौतेला सुलूक। अरे एक ही माँ ने अपने पेट से बच्चों को जन्म दिया, फिर क्या बात है कि एक माँ की मोहब्बत भी आज पराई हो गई, माँ की ममता अजनबी हो गई और वो भी जानिबदार हो गई। तीन बच्चे नहीं कमाते तो माँ निगलेक्ट करेगी, एक बच्चा कमाता तो माँ उसको रिस्पेक्ट देगी, प्रॉपर्टियां उन्हीं के नाम पर रखी जाएंगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को जरा सा झांक लेते, घरों में बेटियां पैदा होती है तो चेहरे बनाते हैं आज के बाप। एक साहब आकर कहने लगे कि मेरी बहन बड़ी बुरी हालत में है। मैंने कहा क्यों? कहने लगे तीन लड़कियां थे, चौथी डिलीवरी हुई, चौथी भी बदकिस्मती से लड़की पैदा हो गई और बहन भाई हमारा आकर देखने के लिए तैयार नहीं, दवाखाने में मेरी बहन की हालत रोते रोते बेहाल है। अल्लाह के नबी ने फरमाया बेटियों से मोहब्बत करो क्योंकि तुम्हारा नबी बेटियों वाला है। नबी को अल्लाह ताला ने चार बेटियां दी थी और चारों बेटियों की नबी ने शादी भी करवाई थी, औलाद भी हुई थी। नबी के नवासे नवासियां थे, बेटे तो आपके जवान नहीं हुए थे, बचपन में ही जा चुके थे। नबी बेटियों वाले थे, नबी बेटियों से मोहब्बत करने की सब तालीम देने वाले थे नबी। और आज हमारा बाप अगर बेटी होती है तो चेहरा बनाता है, क्यों भाई? बेटा होगा तो क्या आपको सोने की खीर पिलाएगा? अगर आप ये सोचते हैं कि बेटा सोने की खीर पिलाएगा तो आज अब्दुल मोई शामजी की बात को लिख कर जाए, बेटा ही सोने की खीर पिलाएगा और बेटा ही आपको खून के आंसू भी रुलाएगा, बेटा ही आपको खून के आंसू रुलाएगा। आज हो रहा है ऐसा, रिश्ते नाते अजनबी हो गए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या तालीमात, कुछ नहीं मालूम। आज दामाद और खुसर एक दूसरे का गला पकड़ रही, रिश्ते नाते के अंदर कोई रिस्पेक्ट नहीं रहा। भाई सुसर का मतलब आपकी बीवी के बाप का क्या मतलब? वो आपका बाप है। अल्लाह ने कुरान मजीद के अंदर दो रिश्तों के बारे में फरमाया, वजअला बैनकुम नसबं वसिहरा, हमने लोगों के दरमियान में दो रिश्ते रखे, एक खूनी रिश्ता और एक दामादी का रिश्ता। जैसे खूनी रिश्ते के अंदर माँ बाप मुकद्दम मुअज्जम अजमत के लायक एहतराम के लायक, ऐसे ही ससुराली रिश्ते के अंदर भी वो जो सास ससुरे है वो भी अब आपके माँ बाप है। अगर कोई दामाद है तो आप ससुरे का क्या रिस्पेक्ट करते हैं? देखो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसा रिस्पेक्ट किया। अल्लाह के नबी ने बताया कि सास के साथ क्या बर्ताव होना चाहिए। मैं दो मिसालें आपके सामने दूंगा। अल्लाह के नबी की एक अहलिया मोहतरमा थी अम्मा जान हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा, उनकी वालिदा थी हजरत उम्मे रुमान, मुसलमान थी, सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु की बीवी थी। अल्लाह के नबी ने अपनी सास को खुश करने के लिए फरमाया अगर दुनिया में कोई हूर को देखकर खुश होना चाहता हो तो वो उम्मे रुमान को देख ले। सास की ऐसी आपने तारीफ फरमाई। यही नहीं, जब हजरत उम्मे रुमान का इंतकाल हुआ तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी कब्र में उतरे और अपने हाथों से अपनी सास के लाशे को अल्लाह के नबी ने कब्र के अंदर रखा। ये तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुसलमान सास थी और एक आपकी सास काफिर थी जिनका नाम हिंदा था, अबू सुफियान की बीवी हजरत उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा की माँ। ये वही हिंदा थी जिसने जंगे उहद के अंदर अल्लाह के नबी के चहीते चचा हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला अन्हु के जिस्म मुबारक के 70 से ज़ायद टुकड़े करवाए थे, मुसला करवा दिया था। मरने के बाद हजरत हमजा के होंठ काटे गए, जबान काटी गई, आँख फोड़े गए, कान काटे गए, नाक काटी गई, यहाँ तक के हजरत हमजा का कलीजा निकाला गया और वहशी ने हजरत हमजा का कलीजा लीवर कच्चा चबा कर थूका था। हैवानियत और दरिंदगी की इंतहा हो चुकी थी। ये हिंदा जो अल्लाह के नबी के रिश्ते में सास है अभी, उसने हजरत हमजा की खोपड़ी निकाली, खोपड़ी निकाल कर उसके अंदर शराब डालकर मजे ले लेकर पिए जाने लगे। कितनी तकलीफ दी उसने अल्लाह के नबी को। लेकिन फतह मक्का के मौके पर जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नए नए ईमान में दाखिल होने वाली औरतों को बैत ले रहे थे, हिंदा भी आ गई मुसलमान होकर औरतों के पास, वो भी बैठ गई। अल्लाह के नबी ने औरतों से कहा कि कहो आज के बाद अल्लाह की शान में कुछ शिर्क नहीं करेंगे। सारी औरतें कहने लगी, वहां से वो आपकी सास ताने देने लगी, कौन? अभी मुसलमान भी नहीं बनी, बनने वाली है अभी मुसलमान। वो ताने देने लगी कि अय मोहम्मद
ऐसा वादा तो तुम मर्दों से नहीं लेते, औरतों से क्यों ले रही? अल्लाह के नबी ने औरतों से वादा लिया, कहो कि अपने बच्चों को ना हक कत्ल नहीं करेंगे, क्योंकि उस जमाने के अंदर बच्चों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था। तो हिंदा अल्लाह के नबी की क्रिटिसाइज करते हुए कहने लगी, मोहम्मद हमने अपने बच्चों को पैदा किया, उनको दूध पिलाया, उनकी परवरिश की, उनको पाला, उनको बड़ा किया। मैदान बद्र के अंदर जब हमारे बच्चे तुम्हारे मुकाबले में आए, तुमने हमारे बच्चों को गाजर मूली की तरह काट दिया। अंदाजा करें कि अल्लाह के नबी ने कैसा सब्र किया होगा। कयामत तक आने वाले दामादों को मेरे नबी ने फरमा दिया, कयामत तक आने वाले दामादों को मेरे नबी ने बता दिया कि देखो अगर तुम्हारी सास काफिर क्यों ना हो और भरे मजमे के अंदर तुम्हारे मजमे में जहां तुम्हारी टीआरपी ज्यादा हो वहां आकर वो तुम्हारा मजाक भी अगर उड़ाती है तो एक कामयाब शौहर की अलामत है कि बस बर्दाश्त किए जाओ। अल्लाह के नबी ने बर्दाश्त कर बताया। दामादों के बारे में आपने फरमाया कि इज्जत का बर्ताव होना चाहिए। हम मालदार दामाद को तो रिस्पेक्ट देते हैं, बार बार ससुराल बुलाते हैं, लेकिन गरीब दामाद को कोई पूछने वाला नहीं। अलगरज हमारी बेटियों को यह एहसास होता है कि मेरा शौहर गरीब है, जिसके नतीजे में मेरे मायके में मेरे शौहर को भी कोई इज्जत नहीं मिलती। बेचैनियां हैं घरों के अंदर। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दामादों की तरबियत फरमाते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामादों में दो मशहूर, एक सैयदना अली मुर्तजा बिल्कुल गरीब, और दूसरे सैयदना उस्मान गनी बिलियनर मालदार सहाबी। अल्लाह के नबी एक मरतबा दोनों को मदीना के बाहर लेकर गए, एक पहाड़ की चट्टान थी। अल्लाह के नबी ने हजरत उस्मान से कहा, चप्पल उतारो, चट्टान पे खड़ो और अपनी इनकम और अपने एक्सपेंडिचर का हिसाब किताब बताओ। हजरत उस्मान गनी बड़े नाजुक तबीयत, मुलायम मिजाज के आदमी थे। चट्टान के ऊपर जैसा ही खड़े हुए, बहुत शदीद की गर्मी थी, चट्टान आग के अंगारे के मानिन गर्म थी। जैसा ही खड़े हुए चुरके लगना शुरू हो गए। हजरत उस्मान गनी बहुत देर तक ठहर नहीं पाए, अब वहाँ ठहर कर क्या हिसाब किताब देंगे, हिसाब किताब तो बहुत था उनका। पसीना पसीना होने लगे। अल्लाह के नबी ने उनको नीचे बुलाया, फिर हजरत अली से कहा कि तुम जाओ, शेर खुदा थे वो, असदुल्लाहिल गालिब वो थे। सैयदना अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हु गए और कमाई कितनी थी उनकी, चंद पैसों की बात थी, खड़े होकर एक झटके में हिसाब किताब दे दिया, नीचे उतर गए। अल्लाह के नबी ने दोनों दामदों की काउंसलिंग की और बिठाकर उन दोनों को फरमाया, देखो किसी को नीचा दिखाना या किसी को ऊंचा दिखाना मेरा मकसद नहीं था, बल्कि मेरा मकसद ये था कि कोई अली जैसा गरीब क्यों ना हो और कोई उस्मान गनी जैसा मालदार क्यों ना हो, हर हाल में इंसान को सब्र करने वाला और शुक्र करने वाला होना चाहिए। जिन लोगों को गुर्बत के साथ सब्र की तौफीक मिलती है और जिन लोगों को मालदारी के साथ शुक्र की दौलत मिलती है, वही लोग असल में कामयाब इंसान है। इस तरीके से हमारे नबी अपने दामादों की काउंसलिंग करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी बहनों के साथ क्या बर्ताव था? खास खूनी रिश्ते की तो कोई बहन थी नहीं आपकी, दूध शरीक बहन थी हजरत शीमा, एक और एक बहन थी हजरत हलीमा सादिया की बेटी। अल्लाह के नबी के पास जब वो आई मक्का मुकर्रमा में फतेह मक्का के मौके पर, और उसने कहा कि या रसूल अल्लाह, माई माँ जान का इंतकाल हो गया। अल्लाह के नबी के आंखों में आंसू आ गए और अल्लाह के नबी ने अपनी बेटी का रिस्पेक्ट किया और उस जमाने के 200 दिरहम अपनी बहन को गिफ्ट में दिया। आज के जमाने के मैं भाइयों से पूछता हूँ, क्या तुम्हारे माँ बाप की छोड़ी हुई दौलत में तुम अपने बहनों को वही विरासत देते हो या अपने बहनों का हक डुबाते हो? अगर तुम अपने बहनों का हक डुबाकर खा रहे हो तो तुम जालिम हो। याद रखो, अल्लाह ताला तुम जालिमों पर तुमसे बड़े जालिमों को इस दुनिया में मुसल्लत कर बताएगा। घर घर के अंदर आज बहनें परेशान के भाई हमको माँ बाप की प्रॉपर्टी में से हिस्सा नहीं देते, विरासत को खा जा रही। अल्लाह के नबी की खास बहन नहीं थी फिर भी इज्जत का ये आलम था। अरे अबू लहब अल्लाह के नबी का कट्टर दुश्मन था ना, जिसके बारे में जब उसने हमारे नबी से कहा, तब्बन लका साइर अल-यौम अलिहादा जमाअतना, ऐ मोहम्मद सारा दिन तेरे लिए बर्बादी हो, क्या यही एक खुदा की नऊज़ बिल्ला गैर जरूरी बातें सुनाने के लिए तूने हमको जमा किया? अल्लाह ताला ने उसका रिप्लाई दिया, अल्लाह ने अबू लहब को मुंह तोड़ जवाब दिया। अल्लाह ने कहा, तब्बत यदा अबी लहब व तब। सारी आयत अल्लाह ताला ने उस मलऊन के बारे में और उसकी बदबख्त बीवी के बारे में इरशाद फरमाई। ये अबू लहब,
उसकी बेटी हजरत सुबैया वो मुसलमान हो गई, मदीना आई, मदीना की औरतें ताने देने लगी, ओ सुबैया तुम वही सुबैया हो जो दुश्मन खुदा, जिसके बारे में कुरान मजीद की एक सूरत भी नाजिल है, अबू लहब की तुम बेटी हो। सुबैया को बुरा लगा, आकर अल्लाह के नबी से शिकायत की, कहने लगी या रसूलल्लाह मदीना की औरतें मेरा मजाक उड़ाती है। अल्लाह के नबी जलाल में आए, आपने मदीना के मर्दों और औरतों को जमा किया, मस्जिद नबवी में तशरीफ लाए, मिंबर पर चढ़ गए, थोड़ी देर के लिए बैठे, फिर आप खड़े हुए, अपने चेहरे अनवर को नीचे डाला, कुछ देर खामोश रहे और आपने कहा कि ऐ लोगों, मेरे खानदान के लोगों को तकलीफ देने से अल्लाह से डरो, क्योंकि जो लोग मेरे खानदान के लोगों को तकलीफ देते हैं वो गोया मुझे तकलीफ देते हैं, और जो मुझे तकलीफ देता है वो अल्लाह को तकलीफ देता है। चचेरी बहन उस चचा की लड़की, जो चचा इस्लाम दुश्मनी में मिसाली, कयामत तक पढ़ने वाला मुसलमान उस चचा की इस्लाम दुश्मनी को पढ़ता रहेगा, उसकी बेटी के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये रिस्पेक्ट, चचेरी बहन के साथ में आपकी ये इज्जत, है कोई हमारे मुआशरे के अंदर ऐसा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक चचेरे भाई थे, सुनाकर दो तीन और बातें बताकर बात को ख़त्म करूँ। हजरत अब्दुल्ला इबन अब्दुल असद, आपके एक चचा थे अब्दुल असद, उनके बेटे हजरत अब्दुल्ला इबन अब्दुल असद का इंतकाल हुआ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि छोटे छोटे बच्चे हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बीवी से निकाह फरमा लिया। उनकी बीवी परेशान हो गई, मातम करने लगी, अपनी सीना को भी करने लगी कि मेरा सुहाग गुजर गया, मेरे बच्चे छोटे छोटे हैं, मेरे शौहर का इंतकाल हो गया, अब कौन मुझे देखेगा, कौन मेरे बच्चों की परवरिश करेगा। अब्दुल्ला इब्ने अब्दुल असद का इंतकाल हुआ, वो रोने लगी। उम्मे सलमा थी वो, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं तुमको अपने निकाह में लूंगा, और अपने चचेरे भाई की बहन बीवी को सपोर्ट देने के लिए हमारे नबी ने एक बेवा औरत से निकाह फरमाया। उस औरत का नाम उम्मे सलमा है, आज जो हमारी ईमानी माँ है उम्मुल मुमिनीन हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा। मेरी करोड़ों माएँ मेरी उस ईमानी माँ के कदमों पर कुर्बान। हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हा से अल्लाह के नबी ने निकाह फरमाया। उनके बेटे सलमा और उनकी बेटी जैनब, उन दोनों को अल्लाह के नबी ने अपने पास रखा, परवरिश की, और जब वो बड़े हो गए तो अल्लाह के नबी ने उनका निकाह भी फरमाया। आज हमारे मुआशरे के अंदर कोई बच्ची 18 साल में 20-22 साल में बेवा होती है, क्या आज नौजवानों के दिलों में ज़र्फ है इतना कि एक बेवा को अपनी बीवी बनाएंगे? देखो तुम्हारा नबी क्या कर रहा है, तुम्हारा नबी अपने चहीते अपने चचेरे भाई की बीवी को, जो बेसहारा हो चुकी थी, बेवा हो गई थी, उसका सहारा बनने के लिए अपनी ज़ौजियत में ला रहा है, और ज़ौजियत में लाकर उस औरत को कितना बड़ा एजाज, कयामत तक आने वाले मुसलमानों की ईमानी माँ बनाने का एजाज। आज हमारे मुआशरे के अंदर जो औरत 20-22 साल में बेवा हो गई, कहाँ जाएगी वो अपनी ख्वाहिश पूरी करने? उसका शौहर मरा है, उसकी ख्वाहिशात नहीं मरी, वो भी जवान है, उसके जवानी के जज्बात है। जो भाई खामखा के सपोर्ट कर अपनी बहन की शादी नहीं करते, समझ ले कि वो अपनी बहनों के ऊपर जुल्म कर रहे हैं। जो बाप खामखा के गुलाबी लाड़ा कर अपनी बेटी की दोबारा शादी नहीं करवाता, वो अपनी बेटी के ऊपर जुल्म कर रहा है। कब तक रहेगा वो इसकी जवानी का दरबान और निगहबान बनकर, निगरान बनकर? आज है कोई मुआशरे में ऐसा नौजवान? हैदराबाद अभी जाना हुआ एक प्रोग्राम में, एक नौजवान का इंट्रोडक्शन मेरे सामने करवाया गया, नांदेड़ का नौजवान था, माशाल्लाह खूबरू नौजवान, चेहरे पर दाढ़ी। तारुफ करवाने वाले साहब ने कहा कि मुफ्ती साहब, इस नौजवान की खूबी ये है कि इस नौजवान ने किसी मौलाना का बयान सुना था, और सुनकर इस नौजवान के दिल के अंदर ये ख्याल आया कि मैं करूँगा तो बेवा से निकाह करूँगा। चुनाचे उसने तलाश किया और एक बेवा औरत से उसने निकाह किया। आज मुआशरे को ऐसे नौजवानों की ज़रूरत है, जो बच्चियां कम उम्री में बेवा हो चुकी है, या जिनकी जिंदगियां तलाक या खुला के ऊपर ख़त्म हो चुकी है, आज दोबारा मुआशरे के अंदर निकाह सानी, निकाह सालिस और निकाह राबे की सुन्नत को जिंदा करने का मौका है। हिंदुस्तान की तारीख में गुज़िश्ता ज़माने में दो दौर ऐसे आए हैं जिसके अंदर इस मुल्क पर दो बड़े बुज़ुर्गों का बड़ा एहसान था।
उन्होंने जहां इस मुल्क से अंग्रेज़ों को भगाने का काम किया, अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ उन्होंने जिहाद किया, मुनज़्ज़म जंगें लड़ी, वहीं पर उन्होंने मुसलमानों के अंदरून खाना, मुसलमानों की जो आयली ज़िंदगी है, मुआशरती ज़िंदगी है और उसका जो बिगाड़ है उसके ऊपर उन्होंने जम कर काम किया। एक राय बरेली के बड़े बुजुर्ग हज़रत सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाही अलैह, हज़रत सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाही अलैह महाराजा रंजीत सिंह के साथ में उन्होंने जंग की थी और रजवाड़ों से लड़ते हुए जो अंग्रेज़ों के दलाल थे, ग़ुलाम थे, अपने शागिर्द इस्माइल शहीद रहमतुल्लाही अलैह के साथ लड़ते लड़ते बालाकोट की पहाड़ियों के अंदर जाम शहादत का नजराना उन्होंने पेश किया। अपनी ज़िंदगी में उन्होंने बरेली के अंदर एक स्कीम निकाली, बेवाओं के साथ निकाह की। इसका असर ये हुआ कि चंद महीनों के अंदर उस पूरे इलाके में 3.5 लाख बेवाओं का निकाह हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर उसके बाद दूसरी मुहिम दारुल उलूम देवबंद के फाउंडर, दारुल उलूम देवबंद के बानी हुज्जतुल्लाह फिल अर्ज आयतुम मिन आयतिल्लाह कासिमुल उलूम वल खैरात मंबउल फयूज़ वल बरकात, इमाम कासिम नानोती रहमतुल्लाह अलैह ने अपने दौर के अंदर निकाह देवगान की मुहिम चलाई। इमाम कासिम नानोती रहमतुल्लाह अलैह की एक बहन बेवा थी, आपने सबसे पहले अपनी बेवा बहन का निकाह फरमाया, बड़ी उम्र के इंसान के साथ निकाह फरमाया। देखो निकाह के अंदर उम्र नहीं देखी जाती, हम लोग उम्र देखते हैं और ये समझते हैं कि अरे बच्ची कम उम्र है, शौहर बड़ी उम्र का है, अगर दे देंगे तो क्या होगा, वो मर जाएगा और ये ऐसी रह जाएगी। इसका उल्टा भी तो हो सकता है ना, इसका उल्टा भी तो हो सकता है। सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु 53 साल की उम्र के थे और उस वक़्त आपने निकाह फरमाया हज़रत उम्मे कुलसूम से जो हज़रत अली की बेटी थी, 9 साल उनकी उम्र थी, गोया पोत्री और नवासी की उम्र की बच्ची। लेकिन हज़रत अली जो अल्लाह के नबी के परवरदा चहीते चचेरे भाई चहीते दामाद, उन्होंने अपनी बेटी का निकाह हज़रत उमर फारूक से फरमाया जो 53 साल के थे। क्या हज़रत अली को मालूम नहीं था कि फारूक बहुत जल्दी मरने वाले हैं, मेरी बच्ची बेवा हो जाएगी? वो मुसलमान थे, वो कामिल यकीन रखने वाले थे, वो ज़िंदगी और मौत को अल्लाह तबारक व ताला के कब्ज़े कुदरत में समझने वाले थे। चुनाचे जब इमाम कासिम नानोती रहमतुल्लाहि अलैह ने देवबंद की बस्ती के अंदर ये मुहिम चलाई, कहते हैं कि हज़ारों औरतों के निकाह हो गए। मैं हमारी बहनों से कहता हूँ कि मेरी बहनों, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आपका शौहर आपकी गैर मौजूदगी में घर के बाहर आपके होते हुए 10-10 दूसरी औरतों से, बच्चियों से वो आशिकियाँ लड़ाता है, आपको अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा। आप उनको रोक सकोगी? नहीं रोक सकोगी। रंगे हाथों पकड़ नहीं सकती, आप मजबूर है। इसीलिए मेरी माँ और बहनों, आप दिल बड़ा करो, दिल बड़ा करो आप, और अपने शौहरों के निकाहों का आप खुद इंतज़ाम करो, अपने शौहरों को पाकबाज बनाओ। अभी मौलाना आकिल साहब ने बड़ी तफसील से बताया ना कुरान मजीद के 18वें पारे की वो आयत, अज़ानियतु क्या है, अल-खबीसातु लिल-खबीसीन। हदीस पाक के अंदर अल्लाह के नबी ने फरमाया इफ़ु मिन निसाइल मुस्लिमीन तो इफ़ुन नास, ए नौजवानों, ए मर्दों, तुम मुसलमानों की औरतों से पर्दा करो, लोग तुम्हारी औरतों से पर्दा करेंगे। अगर तुम दूसरों की बच्चियों को खिलौना बनाओगे, दूसरों की औरतों को ख्वाहिशात की भेंट चढ़ाओगे, तो फिर तुम्हारी घर की औरतों का भी नंबर लगेगा। इसीलिए हया और पाक दामनी को आम करने के लिए औरतों को अपना ज़मीर बड़ा करना चाहिए। एक जगह पर मैं वाकया पढ़ रहा था, बड़े दिल को लगा, अपनी बहनों की खिदमत में पेश करता हूँ। एक साहब ने दूसरी शादी की, एक लंबा अरसा गुजर गया, शादी के बाद पहली बीवी को इत्तला ही नहीं मिली। अच्छा ये बात भी कान खोल कर सुन लो कि दूसरी शादी करने के लिए पहली बीवी की इजाज़त की ज़रूरत नहीं। अब मैं यहाँ से जाऊँगा तो हमारी औरतें पता नहीं मेरे ऊपर फतरे फोड़ेंगी, कहेंगी कि कौन था माटी मिल्ला जो आके दूसरी शादी के लिए तैयार करके गया, जो बोलना है बोल लो, कुछ फ़र्क पड़ने वाला नहीं। इस्लाम की बात है, हक बात है, डंके की चोट पर कबूल है, किसी को लगता है तो लगने दो, नहीं लगता है तो ना लगने दो, ये इस्लाम का नज़रिया है। मैं इस्लाम की इस खरी खरी तालीमात को छुपा कर मुआशरे को बिगड़ता हुआ देखना मैं कभी बर्दाश्त कर ही नहीं सकता, और जिसके अंदर तड़पता हुआ दिल होगा वो भी बर्दाश्त नहीं करेगा। चुनाचे उस साहब ने दूसरी शादी की, पहली बीवी से चिटिंग की नहीं बताया, एक लंबा अरसा हो गया और उसके बाद उन्होंने उस बीवी को तलाक दे दिया।
ये सारा माजरा सिर्फ एक खादिम को मालूम था जो उस साहब का बिल्कुल पर्सनल असिस्टेंट था। इंतकाल के बाद जब उनकी प्रॉपर्टी में बंटवारा होने लगा तो खादिम उनकी पहली बीवी के पास आया और आकर कहने लगा कि भाभी साहब ने शादी से चंद साल पहले एक औरत शादी की थी और उन्होंने आपसे छुपाया था, तो अब जब बंटवारा हो रहा है तो इस्लाम की रूह से बीवी होने की हैसियत से आपको भी प्रॉपर्टी में हिस्सा मिलेगा, वो भी बीवी थी उनको भी मिलेगा। चुनाचे इस औरत के दिल में अल्लाह ताला ने नरमी डाली, सुनो हमारी बहनें, अगर हम होते तो क्या कहते, अच्छा हुआ मालूम नहीं हुआ, चलो जाने दो उसका हिस्सा भी हमारे हिस्से में। लेकिन अल्लाह ताला ने, नेक बीवी थी, अल्लाह ने दिल में बात डाली, उसने कहा कि अच्छा देखो उस औरत का घर तुम्हें मालूम है, पता मालूम है? उसने कहा कि मुझे मालूम है। तो उस औरत ने मुफ्तियाने किराम के पास जाकर, उलमाए किराम के पास जाकर मसला मालूम किया और बीवियों के जितने हिस्से बनते हैं वो हिस्सा डिवाइड कर दिया दो हिस्सों में, अपना एक हिस्सा रख लिया और अपना दूसरा हिस्सा अपनी सौकन को देने के लिए चल पड़ी उस खादिम के साथ शौहर के। गई, दरवाज़ा खटखटाई, वो औरत आई, आकर उन्होंने इस्तकबाल किया, पूछा कि कौन? कहने लगी कि मैं आपके शौहर की बड़ी बीवी हूँ। अच्छा माशाल्लाह, बैठिए बैठिए, उन्होंने इस्तकबाल किया। उसके बाद इस पहली बीवी ने उनके हिस्से की रकम निकाल कर दूसरी बीवी को दिया और देकर कहा कि देखो बहन, आप भी मेरे शौहर की बीवी थी, लिहाजा बीवी होने की हैसियत से इस्लाम के नज़रिए से छठवां हिस्सा बीवियों का है, उनमें छठवें हिस्से के दो हिस्सों में मैंने मेरा हिस्सा रख लिया, ये आपका हिस्सा है। अब वो बीवी भी कितनी पाकबाज बीवी थी और कितनी अमानतदार, वो बीवी ने वो रकम ले ली और लेकर कहा कि बेशक बीवी होने की हैसियत से तो ये मेरा हिस्सा है, लेकिन बहन जी मैं आपको क्या बताऊं, ज़रूर ये हिस्सा मैं रख लेती अगर मुझे वो इंतकाल से पहले तलाक ना देते, उन्होंने मुझे इंतकाल से चंद महीने पहले तलाक दे दिया था, लिहाजा अगर कोई शौहर अपनी ज़िंदगी के अंदर तलाक दे दे तो फिर ऐसी मुतल्लका बीवी को शौहर की प्रॉपर्टी के अंदर से हिस्सा नहीं मिलता, लीजिए बहन जी ये पूरा का पूरा हिस्सा आपका ही है, बोलकर वापस कर दिया। अल्लाहु अकबर, कैसी औरतें किसी ज़माने के अंदर हुआ करती थी। हमारी बहनों को दिल बड़ा करने की ज़रूरत है, अगर आप दिल बड़ा करोगी आप अपने शौहर को एहसास दिलाओगी कि मेरे आका मेरे सरदार, तुम चाहे चार शादी कर लो लेकिन मेरे साथ तुम दगा नहीं कर सकते। एक पंचायत हमारे पास आई थी, ज़बरदस्त दोनों के दरमियान में गदर की जंग, मियाँ बीवी के दरमियान में बातचीत के दरमियान में मैंने कहा उस मोहतरमा से कि अजी मैडम, अगर आपके शौहर दूसरी शादी कर लिए तो क्या कर ले सकते आप? चुटकी मारकर बोली वो लड़की कि मुल साहब मेरे शौहर सब कुछ कर सकते हैं लेकिन दूसरी शादी नहीं कर सकते। मैंने कहा कि इतना कॉन्फिडेंस और इतना यकीन? कहने लगी कि मेरे शौहर ने मुझे मोहब्बत का ऐसा जाम पिलाया है कि अब मुझे यकीन है कि वो दूसरी भी शादी कर लेंगे तो फिर मेरे साथ कोई हक तलफी नहीं कर सकते। काश खानापुर के अरफात पूरे के इस नौजवानों को, इन मर्दों को ऐसा जाम पिलाने आ जाता तो भले ही दूसरी शादी करो या ना करो, बीवियों का एतमाद तो चुटकी बजाकर हासिल करने वाला आपको मिल जाता। तो बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगियां हमारे सामने, अभी तो तस्करा अल्लाह के नबी की घरेलू ज़िंदगी का था, फिर अल्लाह के नबी की मुआशरती ज़िंदगियाँ भी थी, बहुत सारे उसके हुकूक थे। अगले किसी बैठक के अंदर किसी आलिम दीन से सुन लेना कैसा अल्लाह के नबी ने मुआशरे को जोड़ा। आज हम जमातों में बट गए, अल्लाह के नबी ने कैसा सहाबा इकराम के दिलों को आपस में जोड़ा, हमें देखना है और हमें आपस में अपने दिलों को जोड़ना है, क्योंकि हमें मारने वाला वो ये नहीं देखता कि ये कौन सी जमात का, वो तो ये देखता है कि ये बना में मुसलमान मुसलमान है और हमें मारता है, इसलिए हमें जुड़ने की ज़रूरत है। और एक तीसरा कदम अल्लाह के नबी की सीरत का, जिस कदम पर आज हिंदुस्तान के 20-25 करोड़ मुसलमानों को चलना है, वो है बिरादराने वतन के साथ रिलेशनशिप को कायम करना। किस तरीके से अल्लाह के नबी ने मदीना के अंदर आने के बाद आपने एक नारा लगाया, मदीना में एक तरफ मुनाफिकीन का टोला था जो ऊपर से मुसलमान और अंदर से इस्लाम के कट्टर दुश्मन, और दूसरी तरफ यहूदियों के कई कबीले अल्लाह के नबी के खुल्लम खुल्ला दुश्मन। अल्लाह के नबी ने इत्तेहाद की दावत दी और आपने नारा लगाया तआलू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुदु इल्लल्लाह, कि ए लोगों आ जाओ हम एक चीज़ पर अपना अग्रीमेंट करेंगे
कि एक अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं। आज हम मुसलमानों की भी ये जिम्मेदारी है, इन बरादरान वतन को अपने करीब बुलाओ और बुलाकर उनसे कहो कि हम एक चीज़ पर अग्रीमेंट करेंगे, हम दोनों मिलकर, हम हिंदू और मुसलमान मिलकर नेशन बिल्डिंग के लिए काम करेंगे, इस मुल्क को विश्व गुरु बनाने के लिए, इस मुल्क को सुपर पावर बनाने के लिए और इस मुल्क को सारे आलम में चमकाने के लिए हम काम करेंगे। और आप उन्हें बताएं, मैंने जो सबसे पहले कुरान मजीद की जो आयत शरीफा पढ़ी थी, जिसके बाद जिसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि कभी नेकी और ला तस्तबिल हसनतु वल सय्यिआ, नेकी और बुराई बराबर हो ही नहीं सकती। अल्लाह ताला कहते हैं इदफा बिल्लती ही अहसन फैदल्लदी बैनका व बैनहु अदावा कअन्नहु वलीयुन हमीम। ऐ मुसलमानों, बुराइयों को नेकी से दूर करो। अगर तुम बुराई का बदला नेकी से देना शुरू करोगे तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे दुश्मनों को तुम्हारा चहीता बनाएंगे। कअन्नहु वलीयुन हमीम, अल्लाह का कुरान कहता है अल्लाह ताला जिगरी दोस्त बनाएंगे। ये जो फिरका परस्ती फैल रही है ना, ये फिरका परस्ती अभी बिल्कुल रुकने वाली नहीं है, बॉन्ड पेपर पर लिख कर रख लो आप। ये जिस अंदाज में ये जो जमात जो इस वक्त इख्तदार पर है, बड़ी तेजी से और आगे बढ़ेगी। आइंदा आपकी जिंदगी गुजर जाएगी, शायद आपकी औलाद की जिंदगी गुजर जाए, उनके बढ़ते कदम को अब इस मुल्क के अंदर कोई नहीं रोक सकता। सारे दानिशवरों की दानिशवरी जवाब दे चुकी, सारे पॉलिटिशियन और सियासतदानों की बसीरतें आज हाथ पसार कर ठहरी हुई है, कोई उनको टक्कर देने वाला नहीं है। कान खोल कर सुनो, अगर उनके दिलों को नरम कोई चीज़ कर सकती है तो वह अखलाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप इस्लाम के अखलाक के ज़रिए से उनको जीत सकते हो। और वो जो बुराई आपके साथ पेश आ रहे हैं बुराई से, आप भी बुराई का बदला बुराई से देकर कभी मैदान को नहीं जीत सकते। इस्लाम कहता है इदफा बिल्लती ही अहसन, इस्लाम कहता है कि बुराई का बदला नेकी से दो, उनके साथ मोहब्बतों का बर्ताव करो। रबीउल अव्वल का महीना था, हमने जुलूस निकाला, हमने नारे लगाए, हमने दावतें बनाई। क्या अच्छा होता कि इस मुनासबत से हम बिरादरान वतन को, हमारे मोहल्ले के हिंदू भाइयों को, हमारे इलाके के उन नॉन मुस्लिम भाइयों को बुलाते, खाना खिलाते उनको। शादियों में जहां हम हज़ार हज़ार दो दो हज़ार लोगों की दावत करते हैं, 500 उन लोगों को भी बुला लेते। ईदों का मौका आता, ईद मिलाद तकरीब होती है, सोशल मीडिया पर चमकने के लिए, अखबारों की जीनत बनने के लिए दो चार लीडरों को तो हम बुला लेते हैं, ठीक है, अच्छी बात है। क्या अच्छा होता कि ईद मिलाद तकरीब के मौके पर हम शीर खुरमा बनाते, सेवैयाँ बनाते, मीठा बनाते और हर यूथ के नौजवान कुछ पैसा डालकर दावत करते, बकरे काटते या वेज बिरयानी बनाते या कुछ भी बनाते, सारे मोहल्ले के बिरादरान वतन को जमा करते। याद रखो, जब मुसीबत आएगी ना, बाहर वाले आकर आपको नहीं मारेंगे, ये अंदर वाले ही आपको काटेंगे। इसीलिए आप अंदर वालों के दिलों को अल्लाह के नबी के अखलाक से जीत सकते हो। इस्लाम के अखलाक उनके सामने पेश करने पड़ेंगे आपको। जब तक आप अखलाक पेश नहीं करेंगे, उनको क्या मालूम बेचारों को, मस्जिदों में तो आप आने देते नहीं, काबतुल्लाह में तो ये जा नहीं सकते, ज़कात तो गैरों को दे नहीं सकते, रोज़ा रखने वाले की पेशानी पर लिखा हुआ नहीं होता कि ये रोज़ेदार है, तो अब उस बेचारे को कैसा मालूम है कि ये मुसलमान है, ये इस्लाम का फॉलोअर है। इस्लाम क्या टीचिंग सिखाता है? आप कारोबार के अंदर इस्लाम बताइए। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे, मेरी एक आदत है, मैं ज़्यादातर मुसलमान दुकानों से ख़रीदता हूँ, क्योंकि मुझे मालूम है कि मुसलमान भाई को सपोर्ट करना चाहिए। वो समझते हैं मौलवी को देखकर कि मेरे कान के अंदर बीड़ी रखी हुई है। एक दफ़ा एक साहब के पास ख़रीदने गया, उन्होंने कीमत बताई, मैंने कहा ज़रा मेरा चेहरा अच्छा देखना, उन्होंने देखा, मैंने कहा आजू बाजू देखना कुछ नज़र आ रहा क्या, उन्होंने कहा कुछ नहीं नज़र आ रहा, मैंने कहा मेरे कानों में बीड़ी तो नज़र नहीं आ रही ना, नज़र नहीं आ रही, मैंने कहा उल्लू के पट्टे, 1500 की चीज़ तू मुझे 2100 में देगा? अगर मैं किसी नॉन मुस्लिम के पास जाऊंगा, मेरा रिस्पेक्ट करते हुए वो 1300 में देगा मुझे। मैं इस नीयत से सिर्फ तेरे पास आया हूँ कि अगर तू ये मेरे 200 रुपये ज़्यादा लेगा तो मस्जिद मदरसे में तू खर्च करेगा, या अपने बीवी बच्चों की परवरिश में खर्च करेगा, नेक काम में मेरा पैसा जाएगा, चाहता तो मैं वहाँ भी जाता। ये है तुम्हारी तिजारत के अहवाल। रात रात तुम मालदार बनना चाहते हो डंडी मारकर। अल्लाह ताला ने डंडी मारने के तुफेल में, डंडी मारने के नतीजे में एक नबी की कौम के ऊपर अजाब डाला था अल्लाह तबारक ताला ने। मुसलमान है डंडी मारेगा,
और सारे ताजिरों की नाक कटाएगा, मलियामेट करेगा। ताजिरों को अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, जो ताजिर हॉनेस्ट हो, अमानतदार हो, जो ताजिर सच्चा हो, कल कयामत में नबियों, सिद्दीकों और शुहदा के साथ होगा। ये हमारी हालत बन गई। अपने किरदार को सुधारो, अपने अखलाक को सुधारो, इंसानियत का दर्स देने वाले बनो। नबी ऐसी तालीमात लेकर आए थे, देखो 10 साल के अंदर आधी दुनिया को जीतना ये मामूली बात नहीं थी। अल्लाह के नबी अपनी ज़िंदगी के अंदर जीत चुके थे, दुश्मन आपके हो चुके थे भाई, आए थे कत्ल करने को मेरे नबी, मेरे हुजूर को, कदमों में मेरे हुजूर के मुसलमान हो गए। कितने ऐसे थे जो चलकर आए थे नबी की गर्दन मारने, चलकर आए थे कि इस्लाम और मुसलमानों को मिटा देना है, मलियामेट कर देना है, लेकिन खुद इस्लाम के सामने सरेंडर हो गए, इस्लाम की अबदी तालीमात के सामने घायल हो गए। इसीलिए मेरे भाइयों, अपनी ज़िंदगियों को बदलो, और ज़िंदगियां सिर्फ सीरतुन नबी के जलसे, जिक्र मुस्तफ़ा के जलसे सुनने से नहीं बदलेगी। ज़िंदगी बदलेगी अमली काम करने से, प्रैक्टिकल करने से। और वो क्या है प्रैक्टिकल काम? ये है कि आज हम में से हर घर के अंदर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत की कोई ना कोई किताब होनी चाहिए, चाहे किसी ज़ुबान के अंदर हो। माशाअल्लाह अब लोगों ने बहुत आम कर दिया, किताबों को लाइए पढ़िए आप। जब तक आप नहीं पढ़ेंगे तब तक आप अपने आप को नहीं बदल सकते। बयानात से कुछ होने वाला नहीं, अगर बयानात से कुछ होने वाला होता तो 100% मुसलमानों से आज अब्दुल मोईन शामजी मुखातब होता, लेकिन ऐसी बात नहीं है। इसीलिए आप 100% मुसलमान बनने के लिए पैसा खर्च कीजिए, नबी की सीरत की किताब घरों में लाइए और रोज़ाना उसकी थोड़ा थोड़ा तालीम कीजिए, अपने बच्चों को पढ़ पढ़ कर सुनाइए। उससे आपके बच्चों के दिलों में प्यारे आगा की मोहब्बत पैदा होगी। और अपने घरों के अंदर रोज़ाना सुबह शाम सब बैठ जाइए और बैठकर थोड़ी देर दुरूद शरीफ का दफ्तर लगाइए। आज उम्मत बहुत परेशान है। शेखुल इस्लाम शेखुल अरबी वल आजम मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते थे, मुसलमानों तुम्हारी मुसीबतें और तुम्हारी परेशानियों का 50% हल तन्हा दुरूद शरीफ की कसरत में है। आप दुरूद शरीफ कसरत से करें, फिर देखें आपके हालात कैसे बदलते हैं। अल्लाह ताला की मददें आएगी, नुसरतें आएगी, बच्चों के दिलों के अंदर नबी की मोहब्बत के जज्बात पैदा होंगे। अमली मुसलमान बनो, जिंदगियों के अंदर नबी के तस्किरे को जिंदा करो। कर्नल अमीरुद्दीन साहब का नाम आपने सुना होगा, कल इंदिरा वैली में तकरीर करते हुए अचानक पुरानी हजरत से मुलाकात हुई थी 15-18 साल पहले। हजरत ने एक बात बताई थी तो जहन में आ गई, कल इंदिरा वैली में जलसे में मैंने बताई थी, आज आपके सामने भी बताई देता हूँ। कर्नल अमीरुद्दीन साहब रहमतुल्लाहि अलैह 90-95 साल की उम्र में इंतकाल हुआ। इंतकाल से पहले तक अल्लाह के दीन की दावत लेकर पूरी दुनिया का चक्कर करते थे। कहते थे कि मैं साल में 2 महीने घर पर रहता हूँ, 10 महीने सारी दुनिया फिरते रहता हूँ। 2-2.5 लाख रुपए महीना उनका वजीफा आता था, पूरा अल्लाह के दीन के लिए लुटाते थे। हैदराबादी फैमिली के थे, बाप हैदराबाद के थे, निज़ाम गवर्नमेंट की फौज के कमांडर थे, और वालिदा स्विट्ज़रलैंड की यहूदी औरत थी। यहूदियों के बारे में आपको मालूम, अल्लाह ताला की कट्टर दुश्मन कौम, जिसके बारे में अल्लाह ने फरमाया ज़ुरिबत अलैहिमुद्दिल्लतु वलमस्कना वबाउ बिग़ज़बिन मिनल्लाह, जिसके बारे में आप सूरह फातिहा में पढ़ते हो गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम, अल्लाह तबारक व तआला का गुस्सा उतरा था इस कौम के ऊपर, अल्लाह की लानत है इस कौम पर, पैगंबरों का इन्होंने कत्ल किया था ना, अल्लाह ताला की नियामतों की नाकदरी नाशुकरी की थी कमबख्तों ने। यहूदी ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली इनकी वालिदा मुसलमान बनी, इनके वालिद से निकाह हुआ। वालिद नेक परहेजगार इंसान थे, अल्लाह वाले थे, वालिद की सोहबत की बरकत से बीवी की ज़िंदगी के अंदर भी इनकलाब आ गया। कर्नल साहब पैदा हुए, कर्नल साहब अभी तरबियत के मराहिल में थे, नौजवान भी हो गए। आलम यह था घर के अंदर रोज़ाना वालदा मोहतरमा अल्लाह के नबी को ख्वाब में देखती और देखकर सुबह में अपने बेटे से कहती कि बेटा अमीरुद्दीन, हमारे नबी की दाढ़ी ऐसी थी, तुम दाढ़ी ऐसी रखना, हमारे नबी का चेहरा ऐसा था, तुम्हारा चेहरा ऐसा होना चाहिए,
हमारे नबी बाल ऐसे रखते थे, तुम्हारे बाल ऐसे होने चाहिए। हमारे नबी पगड़ी ऐसी बांधते थे, तुम पगड़ी ऐसी बांधनी चाहिए। नबी के बाल, नबी का लिबास ऐसा था, नबी का मुस्कुराना ऐसा था, नबी का सोना ऐसा, नबी का जागना ऐसा। माँ पेट से मुसलमान बनकर पैदा होने वाली खानापुर के अरफात पूरे की मेरी मुस्लिम बहनों, ज़रा सा मुझे दिल पर हाथ रखकर, अल्लाह को गवाह रखकर मुझे बताना कि आप माँ पेट की मुसलमान हैं क्या? आज तक आपके ख्वाब में कभी नबी आए हैं? अगर नहीं आए हैं तो फिर ये कैसी मुसलमानी? इसीलिए शायर कहता है, जमीर गर उस दर से निस्बत न रखे लौहे पेशानी, जमीर गर उस दर से निस्बत न रखे लौहे पेशानी, तो कशकोले गदाई है चे दरवेशी चे सुल्तानी। अगर नबी की मोहब्बत हमारे दिलों के अंदर ना हो, नबी की गुलामी का तमगा अगर हमारे गलों में ना हो, तो फिर कोई इंसान बादशाह बने या फकीर बने कोई मायने नहीं रखता। मेरी माँ और बहनों, आप माँ पेट की मुसलमान, वहाँ एक यहूदी औरत कन्वर्शन के बाद, डाइवर्शन कर इस्लाम कबूल करने वाली, उसके ख्वाब में रोज़ाना नबी आए और ख्वाब में नबी को देखकर बेदारी के हालत में अपने बच्चे की तरबियत करे, वो अमली मुसलमान बनाए और अमली नबी की सुन्नतों का पैकर बनाए। काश के हमारी माँ और बहनों के अंदर भी वैसा अल्लाह के नबी का इश्क हो जाता। इश्क होगा इंशाअल्लाह, घरों में सीरत की किताबों की तालीम को ज़िंदा करो। और 24 घंटे अपनी बहनों से कहूँगा दुरूद शरीफ की कसरत करो, इंशाअल्लाह इसकी बरकतें आप देखेंगे। अल्लाह तबारक व तआला इस जलसे के असरात को दूर दूर तक मुरत्तब फरमाएं, हमारे इन दिलों के अंदर से दुनिया की खोटी मोहब्बतों को निकाल कर, गैरों की मोहब्बतों को निकाल कर, अल्लाह ताला हमारे दिलों को अपने और अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बतों से मालामाल फरमाए। व आखिर दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। جزاكم الله خيرا.